ये है JBL का फ्लिप 3 ब्लूटूथ स्पीकर, जो कि मुझे डिस्काउंट में 3,999 रुपये में मिला है, जो कि इसका मिनिमम प्राइस 9,990 रुपये है। डिस्काउंट था तो इसलिए मुझे 3,999 में मिला है। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं और इसका आपको साउंड कैसा है वो भी सुनाने वाला हूँ। तो वीडियो पे बने रहिए और प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं और भी आपके लिए वीडियो बना सकूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। कुछ नहीं है इसमें एक बॉक्स है और इसमें कुछ नहीं है। और इसके अंदर आता है वो JBL का स्पीकर। ऐसे इस तरह से दिखता है। पैकिंग इसका बहुत ही बढ़िया है। और इसके अंदर ये स्पीकर है, इसमें चार्जर का केबल आता है एक तो इस तरह से JBL का। ये रहा आपका JBL का फ्लिप 3, जो कि अच्छा है। इसका आपको मैं साउंड भी सुनाने वाला हूँ।